दोस्तों आज सोमवार और आज के दिन का मुझे काफ़ी दिनों से इंतज़ार था बिकॉज आज मुझे मिलने वाला है VSK गन का टाइटल और मुझे मिला है VSK में टॉप 68 नंबर का टाइटल। तो आज मैं दिखाऊंगा अपना गेम प्ले कि इंडिया टॉप 68 VSK गन का प्लेयर खेलता कैसे है। लाइक कर देना दोस्तों।